ये दोस्तों बिहार में अगले 48 घंटे में भारी बारिश का अलर्ट है। जी हाँ, चक्रवाती तूफान मोंथा मचाएगा कहर, मौसम विभाग का अलर्ट। देखिए बिहार में मौसम ने करवट ले ली है। इस चक्रवाती तूफान मोंथा का असर बिहार में तेजी से देखने को मिल रहा है। इसको लेकर मौसम विभाग ने बड़ी चेतावनी जारी की है। चक्रवाती तूफान बंगाल की खाड़ी में सक्रिय है, जिसका असर बिहार सहित कई राज्यों में देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार से ही इसके प्रभाव कई जिलों में देखने लगे हैं। पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीवान, सीतामढ़ी, मधुबनी, दरभंगा और सुपौल में अति भारी बारिश की संभावना जताई गई है।